कुछ दिनों से फ्रिज की दुर्दशा हो चुकी है। इसे इस तरह देख देख कर मैं भी थक गई और मैंने डिसाइड किया कि आज तो इसकी डीप क्लीनिंग करके ही रहूंगी। सुबह से शाम तक इतने सारे काम हो जाते हैं कि एक्स्ट्रा क्लीनिंग करना, एक्स्ट्रा काम करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। शायद ये मेरी ही नहीं, हर लेडीज की समस्या है। तो फाइनली फ्रिज की अब डीप क्लीनिंग करने के लिए मैंने पहले तो सारा सामान फ्रिज में से निकाला और फिर नैपकिन की हेल्प से मैंने सब कुछ अच्छे से पोंछ दिया, क्लीन कर दिया। जो पोंछ सकती थी वो पोंछ दिया और जो वॉश करने लायक था उसे वॉश कर दिया अच्छे से। सब कुछ क्लीन एंड ऑर्गेनाइज करके फिर से सेट कर दिया और साफ सुथरा फ्रिज देख के बहुत ही अच्छा फील हो रहा है।